अगर एक बंदा खराटे ले रहा है ना और उसकी बीवी उसके साथ उसी कमरे में सो रही है तो वो जो खतून है ना शी लव हर हस्बैंड। जी मेरे पास एक ना फैमिली आई जिसमें वो जो फीमेल थी उसकी कंप्लेंट थी कि मैं सो नहीं सकती रात को। ये जो बच्चों का आपने कहा है ना कि स्लीप वॉक है, ये बड़ी कॉमन है बच्चों के अंदर। स्लीप वॉक है, स्लीप टॉक है। एक इंजेक्शन है रिसेंटली, जिस तरह आपको ओजेम्पिक के नाम सुना होगा आपने, मंजोरो का नाम सुना होगा, उसी कैटेगरी की एक और मेडिसिन है, उसका नाम है ज़ेपबाउंड। ओके, वो सेम वो यूज होती है जो जिन लोगों को मॉडरेट टू सीवियर स्लीप एपनिया हो और साथ में इनको ओबेसिटी हो। खराटे 8 सेल जिसको स्नोरिंग कहते हैं, ये डायग्नोसिस नहीं है, ये जो टिप ऑफ आइसबर्ग है ना, ये एक सिम्टम है। लस्सी लुस्सी जो कुछ बोले लस्सी पीने से मुझे आता है, बड़ी नींद आती है, बड़े खराटे खूबसूरत आते हैं, नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी, हमारे दोस्त हैं डॉक्टर अफजाल मलिक साहब, स्लीप स्पेशलिस्ट हैं। तो हम इनके पास आए हैं इनके क्लिनिक पे और ये चीज़ें देखने। तो नींद के बारे में अगर आपका कोई भी मसला है, नींद नहीं आती, बहुत ज़्यादा आती है, खासतौर पे खराटों का मसला, बच्चों का नींद में डरने का मसला, बच्चों का नींद में चलने का मसला और बहुत से मसाले में से डिस्कस करेंगे। कैसे डॉक्टर साहब, आप खैरियत से? बिल्कुल ठीक ठाक। आप साहब, आपके आने का बहुत बहुत शुक्रिया और इतना प्यार शो करने का। डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। ये बताइए कि हमने तो सुन तो रखा था, प्रैक्टिकली पहले कोई बंदा देखा है स्लीप स्पेशलिस्ट, तो क्या ये कोई ऐसी चीज़ है, कोई ऐसी बीमारी है कि इसके लिए एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर मौजूद होता है अमेरिका में? ये सारा एक बहुत एक सिंपल नहीं है, काफ़ी ज़्यादा स्लीप डिसऑर्डर्स हैं। ओके, ठीक है, और इसके लिए बाकायदा अमेरिका के अंदर है, बाकी दुनिया के किसी हिस्से में नहीं है, अमेरिका के अंदर है कि देयर इज सेपरेट स्पेशलिटीज कॉल्ड स्लीप मेडिसिन। ओके, और ये पूरे 1 साल की फेलोशिप है, उसके बाद आप इसमें प्रैक्टिस करते हैं। उसमें काफ़ी चीज़ें हैं जो आप जो है ना वो रिलेटेड टू स्लीप है, जिस तरह आपने कहा स्लीप वॉक है, स्लीप टॉक है, स्लीप टेरर्स है, स्लीप एपनिया खराटे वगैरह जिस तरह आते हैं, या स्लीप का कोई मसला हो, ये सारी चीज़ें हैं। अच्छा, आप ये कैसे चेक करते हैं, ये क्या चीज़ है ये जो यहाँ पे हमारे पास एक बहुत सी तारें नजर आ रही हैं, उधर एक मशीन पड़ी हुई है, वो वहाँ पे अगर साइड पे आपको दिखा सके तो ये राइट साइड पे पड़ी है, राइट है, तो ये क्या होता है, स्लीप का टेस्ट कैसे होता है? सबसे पहले तो आपको ये बताऊँ ना कि इसको कहते हैं ओवरनाइट पॉलीसोमनोग्राफी। ये एक स्लीप टेस्ट है जो सिर्फ पूरी रात ना आप पेशेंट का करते हैं, और उसमें आप पेशेंट का बाकायदा वो मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं, जैसे देख रहे हैं आप, उसके भाई शो करें ना, तो आपको लीड्स नजर आ रही हैं। तकरीबन ये 12 लीड्स होती हैं, किसी जगह पे 8 लीड्स होती हैं। और ये जो लीड्स हैं ये आप उसकी बंदे की अभी आपको दिखाएंगे बाद में, जब पेशेंट कोई आता है ना तो उससे पूछ के पेशेंट से, तो हम उसकी रिकॉर्डिंग भी करेंगे तो पता चल जाएगा। ठीक है। तो ये जो डिफरेंट लीड्स हैं ये हेड के ऊपर आपकी स्लीप देखने के लिए, स्लीप है कि नहीं है, और या कोई अगर सीजर एक्टिविटी हो वो भी आ जाती है। उसके अलावा आपके आईब्रोज, आई मूवमेंट्स, फिर आपका आ जाएगा लिप के ऊपर आ जाएगा, उससे आपका ये चेस्ट है, बेली है, लेग मूवमेंट्स हैं, ये सब मूवमेंट देखते हैं साथ साथ ना, क्योंकि सांस का मसला देखने के लिए। और एक पल्स ऑक्स होता है जिससे आप ऑक्सीजन देखते हैं। अच्छा, आपके पास जितने भी पेशेंट आते हैं, सबसे ज्यादा लोग क्या मसला लेके आते हैं? नींद का, खराटों का लेके आते हैं, या बच्चों का लेके आते हैं, डरने का लेके आते हैं, नींद में चलने का? क्योंकि वो बच्चों की एक सेपरेट स्पेशलिटी है। ठीक है, वो मैं चूंकि ज्यादातर डील करता हूँ अडल्ट जो पेशेंट है, तो मेरे पास ज्यादातर जो लोग आते हैं ना वो स्लीप एपनिया के ही आते हैं, ये खराटों का मसला लेके आते हैं। ठीक है। वो किसी शेप में भी हो, चाहे वो किसी हॉस्पिटल में भेजा हो कि उनकी सर्जरी हो रही है, मोटे हैं और वेट हैं तो उनकी सर्जरी होनी है उससे पहले, या फिर ऐसे है कि एक बंदा है उसकी कंप्लेंट है, फैमिली कंप्लेंट करती है जी इसको खराटे बहुत आते हैं और इसकी नींद भी डिस्टर्ब, खुद कहता है मेरी नींद डिस्टर्ब होती है। या फिर कुछ रेफरल होते हैं, मसलन इधर अमेरिका के अंदर ना डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, जो लोग ट्राले वगैरह या हैवी गाड़ी चलाते हैं ना, उनके लिए उन्होंने एक रखा होता है पैरामीटर्स। जब वो फिजिकल के लिए जाते हैं तो किसी का अगर BMI 30 से ज़्यादा हो, ब्लड प्रेशर हो, नेक साइज 17 इंचेस से ज़्यादा हो, तो फिर वो कहते हैं कि किसी डॉक्टर के पास जाएं, स्लीप स्पेशलिस्ट के पास, और क्लियरेंस लेके आए, देन यू कैन ड्राइव। ये सेम चीज़ MTA वालों के साथ है, जो MTA वाले हैं। और एक और चीज़ है जिसमें अक्सर मेरे पास आते हैं, जिस तरह ये, क्योंकि स्लीप एपनिया के जो पेशेंट हैं उनको जब हम सिम्टम डिस्कस करेंगे तो उनको एक मेन मसला जो होता है वो होता है डे टाइम स्लीपीनेस का, कि वो दिन के टाइम, और देयर हाई चांस ऑफ हैविंग ए रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट। इट्स अ वेरी कॉमन थिंग, और अमेरिका में कई जगह पे ट्रेन के हादसात हो चुके हैं, बसों की हो चुके हैं। तो फिर कई दफ़ा ऐसे होता है कि लोग ना वो जब वो एक्सीडेंट होता है ना तो वो पूछते हैं क्या हुआ, तो वो कहते हैं आई जस्ट लाइक नो डोज ऑफ। तो उनको नहीं पता होता कि डोज ऑफ
फिर कहता जी मैं 2 दिन से काम कर रहा था, ये वो मेरे पास ऐसे आते हैं ना, तो पता चलता है एंड पे कि उनको स्लीप एपनिया है। तो जब वो टेस्ट करते हैं, ऑल दो दे से आई डोंट हैव, स्नोरिंग भी नहीं है मुझे, रात को कोई मसला नहीं होता सोते हुए, दिन में भी मैं ठीक हूँ। जब मैं स्लीप टेस्ट करता हूँ तो आ जाता है कि इसको स्लीप एपनिया है, तो फिर हम उसको ट्रीट करते हैं। फिर उसके बाद मैं देता हूँ उनको क्लियरेंस कि यू आर ओके, यू आर गुड फॉर ड्राइविंग। अच्छा, इसमें जो आपके पास लोग आते हैं, कोई फैमिली के इश्यूज भी होते हैं? जिससे हमने कभी अखबार में खबर पढ़ लीजिए, खराटों की वजह से बीवी ने जो है वो डिवोर्स फाइल कर दी, या इस तरह के कोई वाकयात कभी आपके सामने आए हैं कि फैमिली के अंदर प्रॉब्लम आ गए हो? मैं ना अक्सर कई लोगों को कहता हूँ कि अगर एक बंदा खराटे ले रहा है ना और उसकी बीवी उसके साथ उसी कमरे में सो रही है, तो वो जो खतून है ना, शी लव हर हस्बैंड। इससे ज्यादा प्यार का इजहार नहीं हो सकता कि आप खराटे मारे और आपकी बेगम है या पार्टनर है, जैसे कि बेगम उल्टा है, अगर बेगम, तो इससे ज्यादा प्यार का इजहार नहीं हो सकता। तो मेरे पास अक्सर पेशेंट ये भी आते हैं या तो कि इस तरह की चीजें कि मसलन वो सेपरेट होता है, वाइफ सेपरेट होती है, या वाइफ को है तो हस्बैंड जो है वो सेपरेट होते हैं। ठीक है, ये चीजें हैं। और इससे मैं आपको कहते हैं तो एक अच्छी मिसाल दूं। मेरे पास एक ना फैमिली आई जिसमें वो जो फीमेल थी, उसकी कंप्लेंट थी कि मैं सो नहीं सकती रात को। ठीक है, तो वो अब मैंने उससे पूछा कि कब सोती है, उसने कहा जी मैं सोती हूँ सुबह जाके ना, रात में सो ही नहीं सकती। साथ में उसका हस्बैंड भी था। मैंने कहा आप क्या करते हैं जी? मैं उसने कुछ नहीं करता, मैं तो पूरी रात सही सोता हूँ। मैं क्या आपको खराटे शर्ट लेते हैं? कहता लेता हूँ। वो साथ में बेगम बैठी हुई थी, वो कहती है आई कैन नॉट स्लीप बिकॉज ऑफ हिम, ही स्नोर होल नाइट। तो वो मेडिसिन ले रही थी, स्लीप मेडिसिन की ना, तो कि सोने के लिए। लेकिन जब मैंने कहा यही जड़ है, इस बंदे को ना ट्रीट करते हैं तो शायद तो आप ठीक हो जाओ। तो देन आई दोनों को टेस्ट किए और फिर वो उनका वो जो भी था उसके मुताबिक उनको ट्रीट किया। अच्छा, ये ट्रीटेबल है? अगर कोई बच्चा या कोई बड़ा अगर नींद में चलता है, नींद में बातें करता है, बच्चे डरते हैं या खराटों का मसला है बड़ों का, तो ये ट्रीटेबल है आसानी से? हर चीज ट्रीटेबल है। ये जो बच्चों का आपने कहा है ना कि स्लीप वॉक है, ये बड़ी कॉमन है बच्चों के अंदर। स्लीप वॉक है, स्लीप टॉक है, और उसके अलावा डरना, ये बड़ी कॉमन चीजें हैं। ये पेरेंट और बच्चे की ना अटैचमेंट के प्रॉब्लम है। कोई ऐसा मसला नहीं है। बच्चे छोटे होते हैं, आप उनको सेपरेट बेड दे देते हैं सोने के लिए, तो ये जो है ना, इनको बस काउंसलिंग करनी होती है कि आप इस तरह करें या इस तरह कर लें। डिपेंड्स कि उनको क्या हुआ है ना। अगर कोई ज़्यादा कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं है, मसलन बच्चा है वो वॉक करता है और गिर जाता है, या कोई ऐसी चीज़ होती है, या उनकी लेग या बॉडी की मूवमेंट्स होती हैं जिसमें कोई और चीज़ आपको डायग्नोसिस मिल जाता है। अदरवाइज नॉर्मल जो डरना है या ड्रीम है या बच्चा उठ के वॉक, उसमें आप उनको काउंसिल कर सकते हैं कि डरने की जरूरत नहीं होती, ये ठीक हो जाता है वक्त के साथ। नॉर्मल चीज़ है। खर्राटों का आसान इलाज अगर पाकिस्तानियों के लिए हम बात करें, यहाँ पे तो लोग आपके पास आते हैं ट्रीटमेंट ले लेते हैं, लेकिन जो यहाँ पे नहीं आ सकते, तो कोई ऐसी एक्सरसाइज या कुछ ऐसा, या कोई ऐसी मेडिसिन, कोई ऐसी खुराक? मेडिसिन तो एक आई नहीं अभी, लेकिन एक इंजेक्शन है रिसेंटली, जिस तरह आपको ओजेम्पिक के नाम सुना होगा, आपने मंजोरो का नाम सुना होगा, उसी कैटेगरी की एक और मेडिसिन है, उसका नाम है ज़ेपबाउंड। वो सेम वो यूज होती है जो जिन लोगों को मॉडरेट टू सीवियर स्लीप एपनिया हो और साथ में उनको ओबेसिटी हो, उनमें वो यूज हो रही है। बेसिकली वेट लॉस के लिए भी है और स्लीप एपनिया के ट्रीटमेंट के लिए भी हो रही है। उसका काम है कि वो स्लीप एपनिया की सीवियरिटी को कम कर देती है। लेकिन अगर कहें कि वो सिर्फ वही चीज एक यूज करनी है, तो वो मेरा नहीं अभी ख्याल का एक अकेली मेडिसिन काफी होगी। अच्छा, ओजेम्पिक का आपने नाम लिया। ओजेम्पिक पे आजकल बहुत बात चल रही है कि लोग बिला वजह यूज कर रहे हैं, उसके साइड इफेक्ट्स हैं, उसके बारे में आप क्या बताएंगे? पाकिस्तान में इस पे बहुत बड़ी बहस हो रही है। ओजेम्पिक चूंकि सही पूछे मुझसे, तो मेरा तो फील्ड नहीं है, लेकिन अगर आप यूज कर रहे हैं और मेरे ख्याल में अगर वेट लॉस हो रहा है, कोई डायबिटीज में हो रहा है, तो लोग आई थिंक दे शुड डू इट। ओके। तो अभी आपने क्वेश्चन पूछा नहीं, लेकिन मैं आपको एक चीज बताता हूँ कि स्लीप एपनिया जो है ना, जो बेसिकली जो आपका खराटू वाला मसला है। अच्छा, मेरा नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। जो पब्लिक का जो है वो ये जो चीज है ना, ये खराटे 8 सेल जिसको स्नोरिंग कहते हैं, ये डायग्नोसिस नहीं है। ये जो टिप ऑफ आइसबर्ग है ना, ये एक सिम्टम है। आप खराटे उन लोगों को भी हो सकते हैं जिन लोगों को ये नाक बंद रहता हो, रेनाइटिस हो, एलर्जिक रेनाइटिस हो। जो लोगों को एसिड रिफ्लक्स का प्रॉब्लम हो या स्मोकिंग करते हो, उनको भी हो सकता है, क्योंकि वो उनका एयर वे बर्न हो जाता है या इन्फ्लेमेशन होती है, तो उस वजह से वो एयर जो आपके लंग की जाती है ना नाक से या मुंह से, वो बंद हो जाता है। तो इसलिए उनको भी खराटे हो सकते हैं। और कई दफ़ा हम इसको कहते हैं हैबिचुअल स्नोरिंग, वो स्नोरिंग। बाकी जब हम टेस्ट करते हैं ना, उसके अंदर देखते हैं
कि बंदे का सांस बंद होता है और कितनी दफ़ा बंद होता है। वो बेस्ड ऑन दैट वो डिटरमिन करते हैं, परसेंटेज निकालते हैं 7-8 घंटे की ना, कि कितने दफ़ा 1 घंटे में इनका सांस बंद होता है। अगर 5 से ज़्यादा हो, जिसको हम एपनिया पापनिया इंडेक्स कहते हैं, ठीक है, तो उसको कहते हैं माइल्ड स्लीप एपनिया। ठीक है, अगर ये नंबर 15 से ज़्यादा हो तो इसको हम कहते हैं मॉडरेट स्लीप एपनिया। लेकिन अगर ये नंबर क्या कहते हैं उसको 30 से ज़्यादा स्वेयर होता है। ठीक है, ठीक है। हाँ। अच्छा डॉक्टर साहब, स्लीप एपनिया की क्या अलामात होती हैं? किस तरीके से आप उसको डायग्नोज करते हैं? अच्छा जी, जब मेरे पास कोई पेशेंट आता है ना, तो सबसे पहले मैं यही पूछता हूँ कि आपको स्नोरिंग होती है? हो सकता है वो कहे होती है, हो सकता है ना। ठीक है, खवातीन में ज़्यादातर खवातीन जो है स्नोरिंग की कंप्लेन नहीं करते, ठीक है। और ज़्यादा कुछ लोग ना इसको एम्बेरस फील करते हैं कि यार मैं खराटे हैं तो पता नहीं क्या हो। इसको एम्बेरस फील नहीं करना चाहिए। इफ़ यू हैव समथिंग, जैसे आप खुल के बोलें जी मुझे खराटे आते हैं, तो ये एक डिजीज़ की अलामत है। ठीक है, ओके, आप ओके। अपने स्लीप डॉक्टर के पास जाएं। उससे होता क्या है कि अगर आपकी नींद ठीक नहीं है, मसलन आपको खराटे आते हैं या आपका ब्रीदिंग का इशू है, उसको कहते हैं गैस्पिंग, चोकिंग इन स्लीप, और या फिर आप सांस बंद हो जाता है, तो इस सूरत में आपकी नींद ठीक नहीं है। ऑल दो कि वो बंदा कह रहा है जी मैं डॉक्टर साहब मैं तो रात में 8 बजे सोना, 7-8 बजे 10-12 घंटे सोता हूँ, मुझे कोई मसला ही नहीं होता। लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि वो दैट इज़ नॉट ए डीप स्लीप, उसमें आपके माइक्रो अरोजल्स, लेकिन थोड़ी बहुत स्लीप जो है ना वो आपकी डिस्टर्ब होती है। ब्रेन इज़ नॉट इन ए गुड स्लीप, आपकी बॉडी शायद वो आपको फील नहीं होता, लेकिन बेसिकली वो मल्टीपल अवेकनिंग एट नाइट टाइम है। ओके। वो जो फिर स्लीप का इशू है वो दिन के टाइम आपको अफेक्ट करता है। डे टाइम स्लीपीनेस है, टायर्डनेस है, फटीग है, तो उससे आपको क्या होगा, ये मूड आपके स्विंग हाँ, होंगे या काम बहुत प्रॉपर ज़्यादा। नहीं अगर हो आपकी सकेगा। स्लीप ठीक नहीं है रात को, तो दिन के टाइम आपको मतलब वो सेम चीज़ है आपकी फैमिली की, यहाँ छोटी सी आप चीज़ पे आप हाइपर हो जाएंगे। ठीक है, जिसको इरिटेशन कहते हैं, इरिटेबिलिटी, जिटरीनेस, ये सब की चीज़ें होती हैं। उसके अलावा अब डिप्रेशन, अगर आपकी नींद ठीक नहीं है, यू कैन गो इनटू डिप्रेशन। ओके। सेम चीज़ अगर आपका स्लीप एपनिया है और आपको फिक्स नहीं करते, तो आपको चांस है कि आपको शुगर हो सके, ये 70% चांस है कि आपको शुगर हो, एज कंपेयर टू द पर्सन उसको जिसको स्लीप एपनिया नहीं है। आप ट्रीट करते हैं जैसे इसी तरह ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक, स्ट्रोक, फॉलन जिसको कहते हैं हार्ट अटैक, ये भी हो सकते हैं। ठीक है, तो ये रिदमियाज, इरेगुलर हार्ट होना, ये सारी चीज़ें जो हैं ये स्लीप एपनिया की कॉम्प्लिकेशन है। ठीक है, फिर आपने इसका टेस्ट जो है वो अभी ज़्यादातर जो जगह पे है ना, वो चूंकि सिंपल है, इसको कहते हैं होम स्लीप टेस्ट। ओके। वो होम स्लीप टेस्ट डिफरेंट फॉर्म में है। एक जगह पे आप वॉच मिलती है, वो वॉच लगा लें और उसमें साथ आप ऑक्सीजन चेक करते हैं, वो बड़ा सिंपल सा टेस्ट है, वो है। उसके अलावा उसमें एक और चीज़ है जिसमें आप वो 3-4 चीज़ें होती हैं, बेल्ट होता है और साथ में आप नेज़ल जो है ना वो आपने चेक करनी होती है, ब्रीदिंग और एक ऑक्सीजन वगैरह, वो होता है, उसको होम स्लीप टेस्ट कहते हैं। तो ये 2 मेनली टेस्ट है। और जहाँ तक कुछ लोगों के ना, ज़्यादातर किन लोगों में कॉमन है, ये सबसे जो मेन जो रीज़न है वो है ओवर वेट होना। ओके। अगर आपका वेट ज़्यादा है तो जितना आपका वेट ज़्यादा होता जाएगा उससे मल्टीप्लाई करता है जो नंबर ऑफ टाइप जो स्टॉप ऑफ ब्रीदिंग है। ओके। अब उसके अलावा आपका जो एयर वे है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। एयर जो नाक से या मुंह से आपके जाती है ना बॉडी तक, लंग्स तक, उसके अलावा रिकॉर्ड क्या आती है, या आपका सॉफ्ट पैलेट ऊपर है, तालू जिसको कहते हैं, या नीचे आपकी टंग है, जुबान। ठीक है। तो जब सोते हुए आप देख लें, कभी किसी को कहना आप मुंह खोलें, अगर तो आपको बैक ऑफ थ्रोट सब कुछ नजर आ रहा है, इट्स ओके फाइन। अगर नहीं आ रहा तो ही हैज ए हाई चांस ऑफ हैविंग ए स्लीप एपनिया। ओके। बैक ऑफ थ्रोट पे अगर आपको चीज नजर नहीं आ रही, टंग है और ऊपर तालू है, ठीक है, ये ब्लॉक कर देते हैं जब आप, क्योंकि इनके मसल होते हैं रिलैक्स इन स्लीप। तो जब मसल रिलैक्स हो जाते हैं तो उससे आपका क्या कहते हैं उसको स्लीप एपनिया हो जाता है। ठीक है, बार बार रिपीट होता है उस स्लीप के अंदर। और कई लोगों की ये चेन छोटी होती है, अंदर चली जाती है, या ऊपर से जा जो बाहर निकल आता है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये मास्क किस किस्म के पड़े हुए आपके पास, इसका क्या अच्छा जी, किरदार होता है? अच्छा, जो गोल्ड स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है ना इसके अंदर, स्लीप एपनी के अंदर, जी। फिलहाल जी। गोल्ड स्टैंडर्ड जिसको कहते हैं वो है सी पैप ठीक या है। बाई पैप। ठीक है। सी पैप है, एक सर्टेन प्रेशर होता है जो कि आपको चाहिए इसको फिक्स करने के लिए। ठीक है, ओके। तो इसमें डिफरेंट किस्म वो मशीन नजर आ रही है, आप दिखाएं इसको। ठीक है। ये बहुत बड़ी मशीन है चूंकि इसके अंदर मल्टी फंक्शन था, तो ये थोड़ी सी बड़ी है, लेकिन इसकी ऑफ होती है मशीन ना, जिसको सी पैप कहते हैं या बाई पैप कहते हैं, डिपेंड्स के। अच्छा, अब आगे मास्क, ये है सी पैप मास्क जो कि आपने यूज करनी होती है। इस तरह ये
आपके चेहरे के आ जाता है ऊपर, ये इसको फुल फेस मास्क बोलते हैं, ये फुल फेस है। उसके बाद ये जनाब आ गया, इसको नेजल मास्क बोलते हैं, ठीक है। ठीक है। देखिए ये सिर्फ आपके नोज तक आएगा, मैं इसको चेक करता हूँ, ये नाक तक ठीक से। है। और ये भी नेजल मास्क ही है। और एक सेकंड, ये भी नेजल मास्क की इसकी डिफरेंट किस्में होती हैं, ठीक है। हाँ, एक पिल्लो होता है, जो पिल्लो हो जाता है वो दैट गोज इनसाइड द नोज ना। ओके। तो 3 किस्म के बेसिकली मास्क होते हैं। इसके अलावा इनके मतलब काफ़ी चीज़ें होती हैं। ये नहीं हो गया कि आपने एक बंदे को डायग्नोज कर लिया, स्लीप एपनिया, CPAP मशीन दे दी थी, घर जाएं, उसके बाद मसले शुरू होते हैं। ओके। लोगों को कंप्लायंस का इशू होता है, वो कहते हैं जी मुझे प्रेशर ज़्यादा है, CPAP का बहुत ज़्यादा है, मैं से कंफर्टेबल नहीं हूँ, मेरा माउथ ड्राई हो रहा है, और मुझे मेरी नाक जो है वो मतलब बंद हो रही है, और इस तरह की चीज़ें होती हैं। इन द बिगिनिंग होता है, वो फिर ग्रेजुअली जब उनको अच्छी नींद आती है, वो दिन में ज़्यादा फ्रेश फील करते हैं, तो फिर वो यूज़ करना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ है, अगर किसी को माइल्ड या मॉडरेट स्लीप एपनिया हो ना, 30 से नीचे हो काम, तो उसमें वो नेजल जो होते हैं, कुछ किस्म के ना ओरल डिवाइस होते हैं, ठीक उनको है। ओरल या डेंटल डिवाइस वगैरह कहते हैं, जो कि यूज़ होते हैं स्लीप एपनी ट्रीटमेंट के लिए। वेट लॉस, जो पहली चीज़ है वो वेट लॉस है। अडल्ट में एक्सरसाइज करें, एक्सरसाइज से ये होता है कि मसल की टोन आती है, और उससे कुछ चीज़ें बेहतर होती हैं। कई लोगों को खराटे सिर्फ आते हैं स्लीप से रिलेटेड ना, बैक पे सिर्फ, ठीक तो है। वो राइट साइड पे सो जाएं, लेफ्ट साइड पे सो जाएं जैसे सुन्नत है, या फिर मुंह नीचे करके भी सो सकते हैं, ठीक है। उनके खराटे कम होने के चांस हैं, ठीक है। ठीक है। तो बाकी एक और चीज़ बता दूं आपको, जी जी प्लीज। हाँ, सर्जरी जो है वो डेफिनेटली ज़रूरी है। बच्चों के अंदर ज़्यादातर ना टॉन्सिल का प्रॉब्लम होता है, या एडिनाइड्स का प्रॉब्लम होता है। ठीक अगर है। बच्चों के अंदर है तो उनको ENT को चेक करवा लें, ईयर नोज थ्रोट को, और उनको प्रॉब्लम है तो फिक्स कर लें, ठीक है। बाकी लस्सी लुस्सी जो कुछ बोले, लस्सी पीने से मुझे आता है बड़ी नींद आती है, बड़े खराटे खूबसूरत आते हैं, नहीं, लस्सी का कोई कंसेप्ट नहीं है, उससे जस्ट ड्रोजीनेस हो सकती है, लेकिन स्लीप एपनिया जो है ना, इसका इन चीज़ों से कोई ताल्लुक नहीं है। बाकी जितनी स्लीप मेडिकेशन है, अगर किसी को मोटा आदमी है, ओवरवेट, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पता चल जाए, जी बिल्कुल। अगर वो स्लीप मेडिकेशन लेते हैं कि नींद नहीं आ रही, और उनको है स्लीप का मसला, खराटे का मसला है, स्लीप एपनिया का प्रॉब्लम है, तो उनका स्लीप एपनिया वर्स हो जाता है, क्योंकि आपका एयरवे सुप्रेस हो जाता है। ये जो टंग और तालू की बात कर रहा हूँ, अगर आप, एक तो आपको स्लीप एपनिया है अंडरलाइंग, जो आप ट्रीट नहीं कर रहे, ऊपर से आप कह रहे हैं जी मुझे नींद जो बार बार जागता हूँ, हाँ। उसके लिए आप नींद की मेडिकेशन ले रही हैं, तो वो आपके जो ब्रीदिंग इशू है और ज़्यादा हो जाएगा, और उससे स्लीप आपकी और ख़राब हो जाएगी। तो सबसे पहले वेट लूज करेगा। वेट लॉस करें, स्लीप एपनिया ट्रीट करें। ये जो है ना, ये बहुत लाइक लगता है ऐसा ही है कि ये स्लीप एपनिया कुछ नहीं है, लेकिन जिस तरह डायबिटीज, हाइपरटेंशन है ना, इज डेंजरस फॉर हेल्थ, स्लीप एपनिया उससे भी खतरनाक है। ओके। आपने खुद देख लिया ना कि फ्रॉम होम इशू, सोशल इशू से लेके हाँ बिल्कुल, आप बहुत सारी ड्राइव चीजें कर रहे हैं उस समस्या। तक, मेडिकल प्रॉब्लम हर चीज से रिलेटेड है, ठीक है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। थैंक यू जी। और ऑडियंस को मैं कहूंगा, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, डॉक्टर साहब हमारे दोस्त हैं, हमारे करीबी रहते हैं, तो हम इनसे मजीद सेशंस भी कर सकते हैं। तो नींद के हवाले से जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट में बता दें, और इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में हम वो सारे डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। थैंक यू, थैंक यू। वेलकम।